लोग देख रहे हैं पहाड़ों के बीच में एक आबशार है, अनारी आबशार, उसकी तरफ हम आ रहे हैं। बीच में ये पहाड़ है तो यहाँ पर इनमें कुछ लिखाई है, वो दोस्त लोग देख रहे हैं। तो पुराने ज़माने की लिखाई है, शायद बहुत ही पुराने ज़माने की है। तो हम लोग ये देख रहे हैं और आगे जा रहे हैं। और इसके बाद आगे हम जाएंगे, थोड़ा सा आगे अनारी का जो है वो तकरीबन आधे घंटे का रास्ता है। वो भी दोस्तों के साथ हम जा रहे हैं। ज़फ़र भाई हैं जो कि कैमरा मैन है ज़करिया सर के। तो हम आगे जा रहे हैं। ये देखिए लोग वहाँ से आ रहे हैं और कुछ जा रहे हैं और हम भी जा रहे हैं। अभी देखते हैं किस तरह का वाटरफॉल है। और मुझे लगता है अच्छा वाटरफॉल है, बहुत ही रश है। ये हमारे गाइडर जो कि फैसल भाई हैं, वो हमें ले जा रहे हैं वाटरफॉल की तरफ। बहुत ही तंग रास्ता है और बहुत ही मुश्किल रास्ता है पहाड़ों के बीच में। ये देखें, बहुत ही मुश्किल रास्ता है और जो माउंटेन्स है उनके बीच में रास्ता है। पानी भी आ रहा है वहाँ से और मुश्किल भी है। खैर देखते हैं किस तरह का वाटरफॉल है। बहुत ही अच्छा वाटरफॉल है, उसकी तस्वीरें देखी हमने, बहुत ही खूबसूरत है। तो अभी उनका जो नज़ारा है हम करेंगे, वहाँ पर जाएंगे। ये देखें, पहाड़ों पर चढ़ना पड़ता है, पानी के अंदर जाना पड़ता है। तो ये मैंने वीडियो बनाया था, अभी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये देखें, वो सामने वाटरफॉल है। ठीक है, बहुत मुश्किल है। हमारे फैसल भाई हैं जो कि हमें दिखा रहे हैं कि वो है वाटरफॉल। उसके नज़दीक जाएंगे अभी वहाँ पर दोस्त वाटरफॉल को देखने के लिए। ये देखें, दोस्त जा रहे हैं वाटरफॉल की तरफ। बहुत दूर नज़र आ रहा है लेकिन बहुत मुश्किल है वहाँ तक जाना, लेकिन जाना तो पड़ेगा। इसको कहते हैं अनारी वाटरफॉल, जो कि कभी कभार जब बारिश ज़्यादा होती है तो यहाँ से पानी आता है और एक बेहतरीन सा वाटरफॉल है। ये फुलदार के इलाके सासोल में वाक़या है और पहाड़ों के बीच में है। तकरीबन फुलदार से 30 से 35 किलोमीटर दूर है ये वाटरफॉल। ये देखें, दोस्त जा रहे, मैं भी इनके पीछे पीछे वीडियो बनाते हुए जा रहा हूँ। ये देखिए, है बहुत अच्छी जगह लेकिन जाना बहुत मुश्किल होता है। ये देखिए, है बहुत खूबसूरत जगह लेकिन जाना बहुत मुश्किल है। पहाड़ों के बीच में है बिल्कुल, पानी का रास्ता है, वहाँ से हम पैदल जा रहे हैं। हाँ भाई, ये देखिए आगे वाटरफॉल है। ये बेहतरीन सा वाटरफॉल है। देखने कितना रश है, यहाँ पर लोग आए हुए हैं। फैसल भाई भी हैं और भी बहुत सारे लोग हैं। लेकिन नहा रहे हैं, वाटरफॉल बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत है। नहा रहे हैं। ये बहुत कम बहता है, ये बहुत कम बहता है लेकिन है बहुत खूबसूरत। ठीक है, ये देख सकते हो आप लोग, ये सारे दोस्त वहाँ पर नहा रहे हैं। बहुत ठंडा पानी था जो कि मैं भी नहा ना। हाँ बरे हाँ चले सर पाय बरा मेड इतके ना मैं क्या था कैसी मैं क्या भाई भाई